अस्सलामुअलैकुम नाजरीन, अल्लाह ताला पर ये यकीन रखता हूँ कि अल्लाह ताला ने आपको जहाँ पर भी रखा होगा अपने हिफ्ज़ व अमान में रखा होगा। हमेशा की तरह जो है ना, इस साल भी जो है ना एक भयानक हादसा हुआ है। मैं कल सोशल मीडिया पे एक वीडियो देख रहा था कि एक ही ख़ानदान के 6 अफराद ने जो है वो हीटर जला कर सोए थे और सुबह वो उठ ही नहीं सके। मौत ने उन सबको अपनी आगोश में ले लिया। नाजरीन, हम कितने बेशऊर लोग हैं कि हर साल हमें इलेक्ट्रॉनिक मीडिया पे, हमें प्रिंट मीडिया पे, हमें सोशल मीडिया के ज़रिए हर दफ़ा ये समझाया जाता है कि कमरों के अंदर गैस वाला हीटर इस्तेमाल मत करें। अगर आपने करना है तो इस यकीन के साथ करें कि आप उसको बुझा कर और होश में ही जो है ना उसको कमरे से बाहर निकालने के बाद जो है ना आप सोएंगे। लेकिन ऐसा नहीं होता। होता यह है कि आप लोग जो है ना खुश गप्पियों में मसरूफ़ होते हैं, घर वाले और बच्चों के साथ आप गप्पे शप्पे लगा रहे होते हैं, हीटर ऑन रहता है, आपको पता नहीं लगता कब नींद जो है ना आपको अपनी आगोश में ले लेती है और यही नींद आपको मौत की आगोश में ले जाती है। नाजरीन, आप ये देखें कि कितना भयानक हादसा हुआ है। सोशल मीडिया पे एक वीडियो वायरल हुई है, मैंने कल देखी है। एक ख़ानदान के बच्चे, उसका जो अफराद कुंबा जितने भी थे वो सब कमरे में सोए के सो ही रह गए हैं। सुबह उनको उठाने वाला भी कोई नहीं था। तो मुझे अब ये बताएं, कब हमें अकल आएगी, कब हम इन चीज़ों पे अमल करना सीखेंगे और कब हम ये सोचेंगे कि नींद जो है वो किसी भी वक्त आ सकती है और आपको पता भी नहीं लगना, वो ही नींद आपको हमेशा अब्दी नींद सुला देगी। तो नाजरीन, मेरी ये आप सबके आगे एक गुजारिश है और मैं बड़ा कल का जो है ना डिस्टर्ब हुआ हूँ। मुझे बड़ा अजीब लगा कि यार हम लोगों को हर तरीके से जो है ना शऊर देने की कोशिश की जाती है, बताया जाता है, समझाया जाता है, बारहा दफ़ा तलकीन की जाती है। इसके बावजूद हम इतनी बड़ी गलती कर जाते हैं, खुद भी मरते हैं और सारे ख़ानदान को भी साथ ले डूबते हैं। तो मेरी ये तमाम पाकिस्तानियों से, बल्कि बैरून मुल्क भी जितने भी पाकिस्तानी या गैर मुल्की मेरे प्रोग्राम को देख रहे हैं, मैं आप सबके आगे रिक्वेस्ट करूँगा कि यार खुदारा कभी भी जो है ना हीटर का एतबार ना करें। गैस वाला हीटर जो है ना, इसका कोई पता नहीं लगता कब लोड शेडिंग हो, उसका झटका है। आप इसी शहर में जो है मुब्तला होते हैं कि यार मैंने हीटर ऑन किया हुआ है, गैस तो चल रही है, और अल्लाह के बंदे पीछे से किसी भी वक्त जो है ना शॉर्ट ब्रेक आ जाए या खुदा न खास्ता अगर कोई गैस का जो है गैस की लोड शेडिंग आ जाए तो उस सूरत में आप क्या करोगे? गैस का अखराज होता रहेगा और ये आधे से पौने घंटे के अंदर अगर कमरा चारों तरफ से बंद है तो मैं आपको इस बात की गारंटी दे सकता हूं कि आप में से कोई भी कमरे में से उठने के काबिल नहीं रहेगा, बल्कि इतनी हिम्मत भी नहीं रहती। बाज़ औक़ात ये भी होता है, मेरे साथ एक दो खुद ज़िंदगी में ऐसे हो चुका हुआ है कि मेरे अंदर इतनी हिम्मत भी नहीं थी कि मैं उठ के हीटर को बंद कर लेता, लेकिन चूंकि अल्लाह ताला ने मेरा वक़्त मुकर्रर नहीं किया हुआ था, उसके बाद मैंने इबरत हासिल कर ली। मैं बिजली का हीटर चला लेता हूँ, मैं हवा वाला हीटर चला लेता हूँ, जो गर्म जो है ना एयर जो वो फेंकता है, उसका इतने नुकसान नहीं है। लेकिन अगर आप गैस वाला हीटर और इस एतबार पे कि यार गैस चल रही है, कौन सा कोई ऐसा हर्ज है, आपको ये अंदाज़ा नहीं होता कि किस वक्त जो है ना गैस का एक हल्का सा झटका हीटर को ऑफ कर देगा और उसके बाद उसका गैस का जो अखराज है ना वो आपको हमेशा के लिए अब्दी नींद सुला देगा। अपना ख्याल रखा करें, मेरी ये रिक्वेस्ट है, मेरी इस बात को आप मानिएगा और कभी भी गैस का हीटर जो है ना इसको कमरे में चला के नहीं सोना। प्रोग्राम देख के अगर आपको पसंद है कमेंट बॉक्स में अपनी राय से आगाह कीजिएगा जी। अपना और अपने घर वालों का खास ख्याल रखा करें। पाकिस्तान जिंदाबाद।